be speaking Hindi and the rest will be in English. Because I will be more comfortable in Hindi. Sathiyo, जब सुबह से मैं सुन रहा था तो मुझे लग रहा था कि हम लोग को लीगली ट्रेन कर रहे हैं एक ऐसे सब्जेक्ट को जो पहली बार हमारे कान में इनके शब्द सुनाई पड़ रहे हैं। अखबारों में हम लगातार पढ़ रहे थे कि पूरी देश, पूरी मीडिया, पूरा बुद्धिजीवी, पूरी शासन व्यवस्था गिट्टी ब्रिजल बैगन को सही ठहराने के लिए इस टेक्नोलॉजी के पक्ष में जनमत तैयार करने के लिए किस तरह से कोशिश कर रही है और किस तरह से छोटे छोटे समूह, स्मॉल यूनिट्स, स्मॉल ग्रुप्स, दे आर ट्राइंग टू प्रोटेस्ट, दे आर ट्राइंग टू एक्सपोज दैट होल डिजाइन जनरेटेड बाय दी कॉर्पोरेट हाउसेस, मल्टीनेशनल कंपनीज। हम इसके खतरे को तब समझ पाए जब हमने आप लोगों को सुना। हमको चिंता होती है कि जैसे जिन हाईकोर्ट्स में आप भाई साहब पॉलिसी मैटर को लेकर इतना चिंतित है कि पॉलिसी मैटर कोर्ट कैसे इंटरफियर करेगी, पॉलिसी मैटर से ज्यादा सवाल यह है कि पूरी की पूरी जुडिशरी मल्टीनेशनल के साथ खड़ी हो गई है। वो पॉलिसी मैटर हो या सॉवरेनिटी पर सीधे हमले की बात हो, हमारे हाईकोर्ट का जज अगर यह समझ ले जो हम यहां थोड़ा मोड़ा समझ पाए तो पॉलिसी मैटर को भी जुडिशियल इंटरवेंशन का सब्जेक्ट मैटर बना सकता है। जब WTO पे इंडिया ने साइन किया, जब उसके पहले भी जिस तरह के प्रयास हुए तो यह सवाल उठा कि ये इट इज नॉट ए ट्रीटी बिटवीन द कंट्रीज फॉर द अपलिफ्टमेंट ऑफ द एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री और द इंफ्रास्ट्रक्चर, बट इट इज जस्ट द प्लेसिंग ऑफ द सॉवरेनिटी ऑफ द कंट्री एट द हैंड्स ऑफ द सुपर पावर्स अमेरिका एंड फाइव कंट्रीज। जब सॉवरेनिटी अगर प्लेस्ड हो जाए, सॉवरेनिटी अगर मॉर्गेज हो जाए तो किसी भी कोर्ट को इंटरफेयर करने का पावर है। When I went to Patna with Justice Zakaria, the judge of the African National Court, and then he came to Allahabad, he was addressing the judges of the Allahabad High Court. Someone asked that, what you think of this policy? Is it against the people of the India? He said that I have some limitation. I am an African national. I am judge of the African National Court. I can't criticize the Indian government from this stage, but one thing I can say that anything which is against the basic feature of the constitution, anything which infringes the rights of the citizen of the India, anything which curtails the rights given by the constitution or the dignified life of the citizen of India is anti-constitutional and it should be challenged and the court should interfere such things. And if you, my friend was just referring to an article which empowers the state government, central government to have treaty under the international law, but we must have some harmonious construction between the different articles, because article 21 is bigger than those articles which empowers the state government to directly deal with the foreign companies. Are the central government to have treaties and ratified by the parliament? The basic thing is that there are many rulings of the Supreme Court which establishes the fact that if the policy is discriminatory, if it is arbitrary, so it cannot be left on the rhetoric that policy matter should not be looked into by the court. And the biggest matter I can mention here is the right to food case. The PUCL versus Union of India, which is argued by the Colin Gonsalves, because all the policy matters are being scanned by the Supreme Court. It is the maternal benefit scheme, it is the midday meal scheme, it is the PDS system, it is the ICDS system. These are all the policy matters. These are all the different schemes, welfare programs of the state government, and any court could say that I am nobody to look at it for the state, because in my Chief Justice in Allahabad Court imposes fine 1 lakhs, 2 lakhs, up to 3 lakhs. He collects 3 lakhs fine from the different human rights organization only on the ground that it is not my job to see that people are dying of hunger, that the farmers are committing suicides.
it is go to the government. The Supreme Court has not said so. The PUCL matter is being entertained. There are very powerful orders. You can see the right to foot case book. खैर छोड़िए उसको, पॉलिसी मैटर का कोई ऐसा बैरियर नहीं है जो जिस पे कोई ऐसा लोहे का पर्दा गिर गया जिसको आप जिसमें आप सुराख नहीं कर सकते हैं. देयर आर मेनी जजमेंट्स. हाँ, आप एग्री ना करें. जितने रियल फैक्ट्स आपने दे दिए जो हमारे विद्वान वक्ता लोग, उसके बाद भी अगर आपको रियल फैक्ट नहीं मिल रहा है तो इस मुल्क में आपको रियल फैक्ट कोई नहीं दे सकता है. It is well documented. ये किसी भी जिसके आंख नहीं उसको दिखाई पड़ना चाहिए. अगर आपको नहीं दिखाई पड़ रहा तो आई एम सॉरी. आई एम नॉट होल्डिंग द ब्रीफ ऑफ ए जज. इफ ए जज हैज सोल्ड हिमसेल्फ टू द फोर्सेस ऑफ द मल्टीनेशनल एंड द कॉर्पोरेट, देन द कोर्ट इज नॉट द ओनली आंसर. थाउजेंड्स ऑफ ट्राइबल पीपुल्स आर fighting against the Balco, against the Pasco, against the Jindal and against the Minter on the basis of their traditional arms. They are not petitioning the court, and they have stopped many big projects. They are not allowing the big companies to enter into their forest area. They are saying that this land, this forest, this environment is more dearer to me than my life. Why you are always taking solution and looking towards the courts? Courts are the creations of this bourgeois democracy. Courts are not this. Courts are not going to give right to life to the tribals of the Odisha, Andhra, Maharashtra, and Jharkhand. And courts have imprisoned our great leader, future General Secretary from Raipur. I imposed a false case that he was assisting Maoist. I'm just forgetting his name. Vinayak Sen. We are not glorifying courts. We will fight because it is the creation of the constitution. It is a platform where we can fight for our rights. But we don't say that the court is the last solution and it will liberate the countries and the poor. If you can. Yes. It is not necessary that all the persons who are attending will be convinced. You may not be convinced, you have your own area. I am only suggesting that there should be done when they give our documents to convince the court. अगर आप आप आपको अगर ये भी कम लग रहा है तो कोई आपको कोई नहीं कुछ आपकी कोई सवाल नहीं. मैं एक बात बोलूं. See, it is true that most of us here are advocates. It's also true that advocates like judges have got a peculiar eye. Even if a person is dead, we usually ask for death certificate. Unless a birth certificate is there, we don't believe a human being exists. And unless a marriage certificate is there, we don't. Supreme Court doesn't believe marriage exists. So that is, I understand what you're saying. Even if a dead body is there, we need a certificate to say it is dead. So sometimes Human Rights Law Network works with this. Not only purely advocates, we are also people who are able to see a dead body without a certificate. And we try to make the judge see the body instead of only the certificate. And that is our main aim and objective. The legal training here is also to open our eyes to how do you see both. We have such experts and I was so proud that because I am a woman and I know what a long way we have all come, that how women are able to present it in such a way. I mean, that it's a very stereotyping women, but still I felt very proud because technically they were able to convince us and put it across as to what's happening and how a company, because of commercial purpose, how the whole thing is being twisted and how nature is being, you know, manhandled or whatever. So what your point is true. What Rai Sahab is saying is that it is very difficult to convince a person. Abhi jo so raha hai usko hum log jaga sakte hain. Jo utha hai usko, how do you make a person wake up who is already awake? He is not sleeping. The judge is prejudiced and he wears a glasses which has been given by a corporate house. It's difficult, but still we don't give up. We don't give up any tools, because I am asked to talk here about Human Rights Law Network and to tell
ask you people, whoever is not with Human Rights Law Network, to join us, to become Human Rights Law Network advocates. That's my brief. So that's why I'm telling you this, that we believe in law. Though law is a prejudice thing, we are activists, but also we are taking the tools of law. Raisab also is a High Court advocate, because we think that we should not allow that also to be taken over, although we know it's complete shortcomings. And Lalit Council, we are here since last 3 days. You were not here for last 2 days, so you have not seen the report. He is here for last 2 hours. देखिए ऐसा है, माफ करिएगा इस बात को, इस प्रार्थना के साथ मैं बंद कर रहा हूँ. देखिए नहीं, आपकी बात से मैं सहमत हूँ. मैं उसमें इतना ही कहना चाहता हूँ कि अगर सुबह से सारे डॉक्यूमेंट्स आपने देखा होता तो यह कहने की आपको, और देखा होता और समझा होता, तो आप यह बात न कहते कि जरूरत है. पहली बात जी, और दूसरी बात यह है कि हम अपने युवा पीढ़ी को संबोधित कर रहे हैं. आप बुजुर्गों की श्रेणी में हैं, आपसे बहुत उम्मीद हम इसलिए नहीं रखते कि आप देखिए कि नई पीढ़ी के अंदर होप एंड इंस्पिरेशन. हाँ, आप करेक्ट, राइट राइट राइट, तो ठीक है. लेकिन लेकिन कभी कभी इस तरह का हर मिनट को इंटरवेंशन भी नहीं करना चाहिए. एक बार कह दिया, ऑलवेज यू आर रेजिंग द सेम, रिपीटिंग द सेम क्वेश्चन. तो साथियों, हमारा जो ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क की जो पहलकदमी है, इंटरवेंशन है, यह सिर्फ इसलिए नहीं है कि हम कानून को समझें. हमको बहुत आश्चर्य हुआ कि हमारे साथ 5 एडवोकेट्स आए हैं और 5 रूरल बैकग्राउंड के, हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं, जिले में भी जाते हैं, और मैं जानता हूं कि वो अंग्रेजी नहीं बोल सकते और समझने में भी दिक्कत होती है. और अगर कोई और विषय होता जो इनके जिंदगी से जुड़ा न होता, क्योंकि वी आर ऑल फ्रॉम द फार्मर्स फैमिली, अगर इनके भावनाओं को कुरूदता न होता तो यह कमरे में जाके सो गए होते, जितने कठिन विषय को जितने बढ़िया ढंग से समझाएंगे. इसलिए कि कहीं कहीं जो बातें वहां से आ रही थी वह हमारे दिल में उतर रही थी, इसलिए कि हम जान रहे थे कि इसका जो प्रभाव है वो दिल्ली शहर में रहने वाले अभिजात वर्ग पे तो नहीं पड़ेगा, लेकिन हमारे जैसे किसान परिवार के लोग जिनके दरवाजे पे भुखमरी बैठ जाएगी. इसलिए हम अंग्रेजी न समझते हुए भी उस भावना के साथ, उस भाव को समझ रहे थे जिसमें हमारे कांची कोयली और हमारे दूसरे साथी लोग अपनी बात रख रहे थे. बाकी कानून का दरवाजा खुलेगा नहीं खुलेगा तो जनता चुप नहीं बैठेगी, कानून और कचहरी के भरोसे नहीं रहते. तो हमारा ये कहना था कि हम एक कानून, एक तो हम लीगल ट्रेनिंग कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ हम आइडियोलॉजिकल ट्रेनिंग भी कर रहे हैं, हम एक पॉलिटिकल ट्रेनिंग कर रहे हैं. हम ये बताना चाह रहे हैं कि जिस संविधान को बाबा साहब अम्बेडकर ने या कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने बनाया, जिसने सॉवरेनिटी की ताकत दी, जिसने आर्टिकल 21 दिया, उसको जो पॉपुलरली इलेक्टेड गवर्नमेंट उसको बेचने जा रही है. और यह प्रक्रिया 1990 से शुरू है, जब विदेश से लोन और फिर विश्व बैंक, फिर WTO, फिर IMF, और आज ट्रिप्स के बारे में कितना अच्छा समझाया कि अब कुछ बचा नहीं है. तो हम यह जानते हैं कि हिंदुस्तान की खेती नहीं, हिंदुस्तान का संविधान खतरे में है, हिंदुस्तान की संप्रभुता खतरे में, हिंदुस्तान का संसदीय लोकतंत्र खतरे में है. हम उन देशों का भी उदाहरण जानते हैं जहां इसी तरह के पॉलिसी के जरिए अमेरिका ने वहां पर इतने पॉलिटिकल स्टूजेस तैयार किए हैं कि वो सरकार बदल देते हैं. अमेरिका, जिस लैटिन अमेरिका के तमाम ऐसे देश हैं जहां पर वो सरकार बदल देते हैं, और नहीं तो सैनिक विद्रोह करा के पॉपुलर गवर्नमेंट को आइंदे की हत्या, आप और बहुत सारे ऐसे लोग अल सल्वाडोर में जहां पर उन्होंने पॉपुलर प्रेसिडेंट्स की का मर्डर करा दिया, और लैटिन अमेरिका में जो एक नई तरह की आवाज सावेज के जरिए से उठ रही है, उसको भी सोचना चाहिए कि सॉवरेनिटी के पक्ष में जो लोग खड़े हैं वहां एक सावेज पैदा हो रहा है, वहां पर एक कैस्ट्रो पैदा हो रहा है, वहां पर चेकवारा पैदा हो रहा है, और वो अमेरिका को चुनौती दे रहा है. तो केवल कानून का मसला नहीं है, हम चाहते हैं कि इस देश के संविधान को, ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क की एक पॉलिटिक्स है, एक आइडियोलॉजी है, अदरवाइज हम वर्ल्ड बैंक के खिलाफ IPT नहीं करने जाते. वर्ल्ड बैंक से जो लोग हाथ मिला लेते हैं उनके घर सोने चांदी के बना दिए जाते हैं वर्ल्ड,
और ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क ने भी हाथ जो छू दिया होता वर्ल्ड बैंक का, तो हमारे सारे दफ्तर सोने चांदी के बन गए होते। लेकिन हमने वो चुनौती लिया और सारी दुनिया को बताया कि हिंदुस्तान को बचाने की जिम्मेदारी हम वकीलों की है और इस देश की जनता को, इसीलिए हमने इन लोगों को बुलाया। और ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क इसीलिए, अभी आपको पता होगा हमारा एक साथी दांतेवाड़ा में पुलिस की बर्बरता का शिकार हुआ, हमारे बीच के एक साथी जिनका वो एलविन गया और वहां पे गांधीयन इंस्टीट्यूट है, स्वदेशी सेवा आश्रम जिसको हिमांशु कुमार था, दे आर नॉट माओइस्ट, दे आर डिक्लेयर्ड गांधीयन हिमांशु कुमार, वहां पर राइट टू फूड के मैटर कलेक्शन करने के लिए गया। दांतेवाड़ा में बैरमगढ़ थाने में 7 लोग एसपीओ जानते हैं, अगर आप अगर जानते हो वहां पर जो सलवा जुलूम चल रहा है, वो लोग लेकर उठा के ले गए उसको, थाने में बेल्ट से मारा, जूते से मारा, पैर से मारा। वो ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क के दिल्ली ऑफिस का वकील था, सुप्रीम कोर्ट में वकालत वर्दी पहन के करता था, लेकिन जहां पर पीपुल्स एस्पिरेशंस की बात है वहां पर वो पुलिस के डंडा भी खाने के तैयार है। तो हम लोग ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क की वो छवि पेश करना चाहते हैं जिसमें वी डोंट ओनली इंटरप्रेट द लॉज बट वी वॉन्ट टू पार्टिसिपेट इन द प्रोसेस विच चेंजेस द सोसाइटी। मार्क्स ने कहा कि फिलोसोफर हैव इंटरप्रेटेड द लॉ इन वेरियस वेज बट द क्वेश्चन इज नॉट टू इंटरप्रेट इट बट टू चेंज इट। तो उसी में हम चाहते हैं कि लॉ को एज ए मीन्स ऑफ चेंज ऑफ सोसाइटी कैसे इस्तेमाल किया जाए, लॉ को एज ए टूल्स ऑफ चेंजिंग द कंडीशंस ऑफ द पुअर, चेंजिंग द कंडीशंस ऑफ द टॉयलिंग मैसेस कैसे बनाया जाए। इसीलिए हम हंगर डेथ पे जाते हैं, इसीलिए हम फार्मर सुसाइड्स पे जाते हैं, इसीलिए हमारी एडवोकेट्स, हमारे जो इंटर्न्स हैं, दे आर मूविंग टू द पार्ट ऑफ ए बुंदेलखंड इन यूपी डे आफ्टर टुमारो टू मीट विद द फैमिलीज हुज फादर्स हैव कमिटेड सुसाइड, हुज मदर्स हैव डाइड ऑफ हंगर, क्योंकि हम उस जमीन को छोड़कर आसमान की बात नहीं कर रहे हैं। इसीलिए मित्रों मैं बता रहा था कि ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क जो कुछ लोगों ने जिसको 1997 में बनाया था, वो लोग थे जो मास मूवमेंट से निकलकर वकालत में आए थे, वो लोग थे जिनका विश्वास था, जिनका पहले था कि कोर्ट्स जो है और पार्लियामेंट है ये सब वो है सुअर बाड़ा है, उनको बाद में लगा कि ये सुअर बाड़ा नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशन का एक इंस्ट्रूमेंट है, उसको भी पीपुल्स राइट के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और उन्होंने ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क और इंडियन सेंटर फॉर ह्यूमन राइट्स ये बनाया मुंबई में। वो लोग थे जो दत्ता सामंत के आंदोलन से जुड़े थे, जो वहां पर डांगे साहब का ट्रेड यूनियन मूवमेंट था बंबई से, उससे जुड़े हुए थे। और इसी विश्वास के साथ आज हम लोग 22 राज्यों में हैं। हिंदुस्तान का कोई ऐसा प्रांत नहीं, यूनियन टेरिटरी नहीं, कोई ऐसा कैपिटल नहीं जहां पर ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क का लिखा हुआ एक दफ्तर आपको नहीं दिख जाएगा। तो ये है हमारा प्रो पीपुल एटीट्यूड के चलते, हम सिर्फ मुकदमा नहीं लड़ते, हम जन सुनवाई करते हैं, हम पब्लिकेशन करते हैं, हम फैक्ट फाइंडिंग करते हैं, और हम चाहे वो सुंदरलाल बहुगुणा हो, चाहे वो मेधा पाटकर हो, चाहे माओवादी हो, अगर जनता के हक में जो भी लड़ता है उसके साथ हम अपने झंडे को भी शामिल कर लेते हैं। इसीलिए हम चाहते हैं कि जो नौजवान अधिवक्ता हमारे विभिन्न राज्यों से आए हैं, जो ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क की पॉलिटिक्स और फिलॉसफी नहीं जानते हैं, वो हमसे जुड़े उन राज्यों में, जैसे हमारे हजारीबाग के साथी आए हैं, रांची की एक टीम आई है, जहां केरला, आई एम वेरी सॉरी दैट आई ऑलवेज ट्राई टू स्पीक हिंदी, वेरी गुड कंटिंजेंट फॉर केरला, वी हैव वेरी गुड लॉयर्स देयर आल्सो, सो ऑल द लॉयर्स हु हैव कम एंड हु हैव स्पेंट 3 days एंड हु हैव लिसन्ड टू अवर ग्रेट स्पीकर्स मस्ट ट्राई टू गिव देयर टाइम, बिकॉज हम लोग सब परिवार के लोग, हम लोग सब पैसा कमाते हैं, घर चलाते हैं, लेकिन बीइंग ए लॉयर हमारी जो सोशल पॉलिटिकल रिस्पांसिबिलिटी है उसको भी हमको थोड़ा सा करना चाहिए। हमारे पास जो भी टाइम हो गरीब के लिए, डिप्राइव्ड क्लास के लिए, मार्जिनलाइज्ड पीपल के लिए, उनके लिए अगर हम दे सकें, और उसके लिए हमने इतना बड़ा मंच प्रोवाइड किया ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क का, यहाँ किसी चीज की कोई कमी नहीं। जितनी अच्छी किताबें हिंदुस्तान में ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क, मैं समझता हूँ ये मेरी जानकारी कम है, लेकिन ऐसे बहुत कम संगठन होंगे जितने ऑर्गेनाइज्ड पब्लिकेशन किए होंगे, हमारी शीला जैसी लीडर हैं। तो मैं सिर्फ इसीलिए मैं बात कुछ उलझा दे रहे हैं, भाई साहब फिर कुछ बोलना चाह रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि मैं
तो हम चाहते हैं कि हमारे साथी जैसे कॉम्बैट ला है, कॉम्बैट ला का सारा जो भी साथी है कॉम्बैट ला ले जाए बिना पैसे के और सब पढ़े। सारे इश्यूज पर है, दलित इशू पर है। 25 या 20 ईयर्स अभी बीता है, इस साल 1993 में एक्ट बना था, SC ST का पूरा असेसमेंट है। तो ये सारे देश दुनिया को समझने के साथ साथ अपने भी हालात को समझें, अपने भी जिंदगी को समझें और कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करें इन द फेवर ऑफ द डिप्राइव्ड क्लास। और इसीलिए हमने शीला जी को यहाँ बुलाया कि ये थोड़ा सा अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। मैं इसके लिए और आप जो लोग ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क से अभी नहीं जुड़ पाए हैं वो यहाँ से ये एक तरह से शपथ लेके जाएं कि यहाँ से आप लौटेंगे तो आप अपने को ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क का वकील बताएंगे अपने को। In that kind of a political situation. So where the lawyers stand is something which we have to realize ourselves as it is very important, and where we have to take forward the nation also. So with this I conclude myself. Please be in touch with the concerned person who have invited you, and if in case you want to get attached to us for further future programs, please be we have your details, but otherwise also please do link up with the state unit so that we can always invite you for future and further programs of our organization. Thanks a lot for coming. And we also thank the resource persons who have come to share
their experiences with regard to GM food and seeds. Definitely, with the, one of the reasons that we have taken up this issue is also for new lawyers to get equipped to go to court better. And when you get their resource or their knowledge, you can also link up with them to get much more evidence. As you are also saying that we need more evidence, you should also link up as to find out more evidence as so as to also facilitate to take up matters before court. It's a very difficult task for them to single-handedly to take, but if you have do it in a collective mechanism, it will be much more better and it will also facilitate in much better results. So in that way also, you can also have that kind of a facilitation. So with this, I end myself and I welcome you all and I thank you being participating out here. Thanks. Good evening, everybody. I think almost what on behalf of HR we have to say is my three senior people have already conveyed the message for joining us, joining to HR kind of organization in respective states. But only I want to share a few things from Maharashtra since I am working in Bombay since last 10 years. This genetically modified seeds and foods, this issue is even though new for us, but the food sovereignty is not in deep crisis because of GM only. In Maharashtra recently, some of the state government decision, why I am trying to tell you this thing to all of you people, because we are not concerned only genetically modified food, even though we have certain good or policies or many schemes within our state. That is also government trying to take it back from us. Like state government of Maharashtra recently announced some financial aid to one of the scheme. That scheme name is food grain based alcohol scheme. That they are going to make alcohol from jowar and bajri, which is the basic crop, main crop from Maharashtra, western Maharashtra region. And for that they are going to give 1,000 crore rupees as a subsidy to this factory. And more importantly, these all 36 factories belongs to the sitting minister's relatives and all. And for that, we have taken it as a challenging this issue as far as HR is concerned. And we had a big state level public meeting calling a few prominent people in the Maharashtra. And we conveyed our message to government these 36 factories, you should cancel these 36 factories without any delay and all that. So, 5th itself, we are just having dialogue with the state government. We hope that, this kind of situation is going to change, and HRLN always take participation this kind of, issues in the state and all that. And as a young, out of my three senior people, I also appeal again to help and assist and